video upon synthesis, but we will see in this video analysis of sentences in English grammar. So we are having 10 series to improve our English. So let's see sentences series, analysis of every type of sentences. We have studied types of sentences, watch from I button or description link, like simple sentences, complex compound and compound complex sentences. We will analyze them today and we will see that what the sentences contains. So sentences mein hota kya hai, wo sari cheeze. Synthesis formation wala hum dekhenge aage. Every type of sentences will be analyzed in this video only. So simple, compound, complex sentences will be analyzed in this video only. You will see everything in English grammar, you will get everything with examples or exercise. So how is it? Okay, so let's now continue to next video. Next slide. Analysis of simple sentences. So first of all, we have to do analysis of simple sentences. We will do analysis of simple sentence. How? Why we have to do the analysis? हमें analysis करना क्यों है इन simple sentences का? तो पहले sentence का analysis क्यों करते हैं ये जान लो. So you need to understand what or why we should analyze a sentence. So a sentence is composed of words. ठीक है, group of words का एक meaning जो रखता है वो एक आपका sentence होता है. So what is a sentence? It is a group of words. You can see. Okay. तो हम यहाँ पे देखेंगे composed of words grouped into the phrases and clauses. तो sentence में क्या होता है phrases and clauses. Analyzing, parsing a sentence and its components helps you to understand the function of an each of its noun. तो हम इसमें जब analyze करते हैं तो हम noun के, verb के, adverb के, adjective के functions को समझते हैं. And modifiers जो कि आपके can, could, determiners वगैरह, modifiers वगैरह हैं, वो चीजें हम देखते हैं. So you can write better sentences. आप अच्छे से sentences लिख पाओ, इसलिए आपका हम analyze और analysis करते हैं sentences के. So आपको समझ आ गया क्यों हम analyze कर रहे हैं sentences? Why? Okay. So आपको अपना why clear होना चाहिए क्यों आप कुछ चीज को कर रहे हो. तो analyze करके simple sentences के हम समझेंगे भाई कि verb, subject, सब चीज कैसे कैसे लगते हैं, कहाँ कहाँ लगते हैं. ठीक है. So analysis of simple sentence. We have already examined the various element of simple sentences. We can now analyze a sentence divide into individual parts. तो अब एक individual parts में हम divide करके simple sentences वगैरह को देखने वाले हैं. तो थोड़े गर्मी में बैठ के बना रहा हूँ video, so you can like this video. तो आप देख सकते हो first stage पे कैसे हम simple sentences को यहाँ पे करते हैं analyze. So note the analysis of the following sentences. The moon shines एक सेंटेंस है. The sun rises in the east ये भी एक सेंटेंस है. इनको आप एनालाइज करो. ठीक है. और माधवी इज वेरी ब्यूटीफुल ये भी एक सेंटेंस है. इनको आप एनालाइज करोगे. ठीक है. आप एनालाइज करते हो देन यू कम टू नो अबाउट एवरीथिंग. सो द पेरेंट्स नेम्ड हर रमाया. तो यहाँ पे देखोगे सब्जेक्ट क्या है मून है. ठीक है. ये द मून वाले में और प्रेडिकेट क्या है शाइन्स. तो जो जिसके बारे में बात हो रही है वो आपका सब्जेक्ट है. जो चीज हो रही है वो आपका प्रेडिकेट है. सो द सन सन राइजेस इन द ईस्ट. सन क्या है हमारा सब्जेक्ट है और द जो राइज कर रहा है वो जो काम हो रहा है वो प्रेडिकेट है. तो सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट की वीडियो आप चेक कर सकते हो डिस्क्रिप्शन से. उसमें समझाया सब्जेक्ट प्रेडिकेट क्या होता है तो आप समझ रहे होगे. सो सेकेंड स्टेज क्या है एनालिसिस करने की. सब्जेक्ट हमने देख लिया, प्रेडिकेट को हमने एनालाइज कर लिया. So note the analysis of the following sentence carefully. आप इनको देखो. I gave माधवी a book. मैंने माधवी को एक book दी. She taught me music. उसने मुझे music सिखाया. We sent them greeting. हमने उन्हें greeting भेजा. तो आपको clear हो रहे हैं ये सारे क्या हैं आपके second और first stage simple sentence को analyze करने के लिए. क्यों हम analyze करते हैं ये देखा. तो आप second वाले stage में देखोगे subject क्या है और predicate क्या है. तो किसने बुक दी है मैंने. तो मैं क्या है इसमें सिंपल सेंटेंस में सब्जेक्ट है. प्रेडिकेट क्या है गेव. इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट आ गया इसमें. अब इसमें इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट भी आ रहा है सेकेंड स्टेज में सिंपल सेंटेंस के एनालिसिस में. तो क्या है आपका माधवी क्या दिया डायरेक्ट ऑब्जेक्ट अ बुक. तो अ बुक यहाँ पे डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है. ऑब्जेक्ट्स और कॉम्प्लीमेंट्स और इन सब के ऊपर भी वीडियो है हमारी. सेंटेंसेस को पढ़ने से पहले आप वो वाली वीडियो
चेक करें सेंटेंसेस सीरीज में, एनालिसिस देख रहे हैं हम सारा। अब नेक्स्ट हम मूव करेंगे एनालिसिस थर्ड स्टेज में सिंपल सेंटेंस वाले के। तो सिंपल सेंटेंस का थर्ड स्टेज आपको समझना है। नोट द एनालिसिस ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंसेस, तो आपको ये जो सेंटेंसेस लिखे हैं उनके नोट करने हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये भी एनालाइज कर रहे हैं हम सेंटेंसेस को, जैसे आफ्टर विनिंग द मैच, आफ्टर विनिंग, ये देखो यहाँ पे एनालाइज करते हुए यहाँ पे कुछ पार्ट कौन से हैं, सिंपल के हैं या सिंपल में क्या क्या आ रहा है, सब्जेक्ट कौन सा आ रहा है, वर्ब कौन सा आ रहा है, प्रेडिकेट, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, हम एक सेंटेंस को इसमें एनालाइज करते हैं। आई होप दैट यू आर गेटिंग। तो ये इन सेंटेंसेस को देखो, इसमें हम कैसे करते हैं एनालाइज, सिंपल सेंटेंस एनालाइज करते हैं। द स्काई टर्न क्लाउडली, पद्मा इज अ टीचर, द गर्ल लुक्स डिसअपॉइंटेड, योर सिस्टर इज हियर, यू कैन सी हियर द एनालाइज द सेंटेंसेस हाउ वॉट आर देयर। तो यहाँ पे क्या क्या है, क्या क्या चीजें आपको देखने को मिल रही है एक सेंटेंस में, तो एक सेंटेंस में क्या क्या चीजें हैं, ठीक है, क्या क्या चीजें हैं वो आप बताओ। तो यहाँ पे देखोगे आप एट्रीब्यूट वगैरह है, द आपका सब्जेक्ट वर्ड है स्काई, आपका वर्ब है टर्न, ठीक है, क्या हुआ टर्न किया, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी है, सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है क्लाउडी, तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो ये सारी चीजें आप सेंटेंस में देख रहे हो, जब हम एनालाइज कर रहे हैं सेंटेंसेस को, सिंपल सेंटेंसेस को, समझ आ रहा है आपको, ठीक है। सो द फोर्थ स्टेज क्या है, फोर्थ स्टेज में हम क्या करते हैं, ठीक है, फोर्थ स्टेज आपको देखनी चाहिए, समझनी चाहिए। सो द फोर्थ स्टेज भी एनालिसिस ऑफ द सेंटेंसेस गिवन बिलो, ये जो सेंटेंसेस दिए, द कोर्ट डिक्लेयर्ड हिम गिल्टी, कोर्ट ने उसको गिल्टी डिक्लेयर कर दिया, ठीक है। हर पेरेंट्स नेम्ड हर पद्माजा, उनके पेरेंट्स ने उनका नाम पद्माजा रखा। तो यहाँ पे आप समझ रहे होंगे बहुत गर्मी है। सो वी विल सी हर पेरेंट्स नेम्ड हर पद्माजा। यहाँ पे दे केप्ट मी वेटिंग, आई फाउंड माधु क्लेवर, माई फादर फोर्स्ड मी टू मैरी, ये सारे सेंटेंसेस आपके फोर्थ स्टेज में, फोर्थ स्टेज आप देख सकते हो, फोर्थ स्टेज में यहाँ पर आ रहे हैं, फोर्थ स्टेज में आ रहे हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। सो सब्जेक्ट आता है एट्रीब्यूट, सब्जेक्ट आता है इसमें, वर्ब वर्ड आता है, ऑब्जेक्ट आता है, एक कॉम्प्लीमेंट भी आता है फोर्थ स्टेज में सिंपल सेंटेंसेस के एनालिसिस में, क्लियर। सो अब देखते जाओ आगे नेक्स्ट की एक सिंपल सेंटेंस में होता क्या है, व्हाट अ सिंपल सेंटेंस कंटेन्स, तो क्या होता है एक सिंपल सेंटेंस में वो देखते हैं हम। सो सिंपल सेंटेंस में आपको देखने को मिलेगा सब्जेक्ट, जैसे कि एट्रीब्यूट भी है, सब्जेक्ट है, वर्ब है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, एडवर्बल क्वालिफिकेशन, ये सारी चीजें आप देखते हो किसमें, सिंपल सेंटेंस में, ठीक है। सिंपल सेंटेंस में आपको ये देखने को मिलता है सिंपल सेंटेंस कंटेंस लाइक एट्रीब्यूट, सब्जेक्ट वर्ड, वर्ब, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, एडवर्बल क्वालिफिकेशन, ये सारी चीजें आपका कौन कंटेन करता है, एक सिंपल सेंटेंस। ओके, सो आई होप दैट यू आर गेटिंग। सो एक्सरसाइज अब आपको सिंपल सेंटेंस को एनालाइज करते हुए देखना है। सो अ वर्ड इन द हैंड इज वर्थ टू इन द बुश, यहाँ पे देखो कितनी सारी चीजें, सब्जेक्ट है, एडवर्ब है, क्लॉज है, प्रेडिकेट है, क्या क्या है इसमें आपको बताना है, कि कॉम्प्लीमेंट है या डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट क्या है, ये आपको बताना है। एक्सरसाइज है, कमेंट करो, डू इट नाउ दिस एक्सरसाइज। नाउ लेट्स मूव टू कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस, अब कॉम्प्लेक्स सेंटेंस का एनालिसिस करते हैं हम, ठीक है भाई। तो एनालिसिस ऑफ कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में आप देखने वाले हो कि कैसे एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में क्या क्या चीजें आती हैं, क्या चीजें नहीं आती हैं। सो द एनालिसिस ऑफ अ कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, इन दिस सेक्शन वी आर गोइंग टू लर्न कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस एनालाइज्ड इनटू द इंडिविजुअल एलिमेंट्स, मतलब एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, बहुत सारे सेंटेंस का मिक्सचर है, अब वो एक इंडिविजुअल में क्या होगा, ठीक है, इंडिविजुअल में वो क्या होगा वो देखने वाले हैं हम। सो मेथड क्या है इसके, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला, क्योंकि इसमें आप मेथड से देखते हो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में क्या क्या चीजें हैं। सो टू एनालाइज अ कॉम्प्लेक्स सेंटेंस वी यूज द फॉलोइंग, फाइंड आउट द प्रिंसिपल क्लॉज, फाइंड आउट द सबऑर्डिनेट क्लॉज और क्लॉज, आइडेंटिफाई द सबऑर्डिनेट क्लॉज अकॉर्डिंग टू इट्स फंक्शन एज नाउन क्लॉज, एडजेक्टिव क्लॉज और एडवर्ब क्लॉज। क्लॉज को बहुत ज्यादा डीप में हमें फाइंड करना होता है कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस में, ठीक है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस में हम डीप में फाइंड करते हैं क्लॉज को। तो अब शो ईच सबऑर्डिनेट क्लॉज इज रिलेटेड टू प्रिंसिपल क्लॉज,
तो ये भी दिखाना पड़ता है कि एक आपका क्लॉज जो सबऑर्डिनेट है वो प्रिंसिपल क्लॉज से रिलेटेड है. फाइंड आउट द प्रिंसिपल क्लॉज देन यू कैन सी दीज थिंग्स. तो यहाँ पे कुछ मॉडल्स देखते हैं हम, है ना. तो आप मॉडल्स कुछ देखो, ठीक है, जैसे कि फाइंड आउट द प्रिंसिपल क्लॉज वगैरह. माधवी टोल्ड मी दैट शी वुड मैरी मी. माधवी ने मेरे से कहा वो मैरी करेगी. तो यहाँ पे देखो दैट शी वुड मैरी मी नाउन क्लॉज है, ऑब्जेक्ट ऑफ द वर्ब है इन द क्लॉज वन. क्लॉज वन में आपका ऑब्जेक्ट ऑफ द वर्ब नाउन. व्हेन आई रिसीव्ड माय सैलरी आई वेंट टू आगरा वेयर द ताजमहल वॉज सिचुएटेड. तो जब उसे सैलरी मिली तो वो ताजमहल गया, ठीक है, जहाँ पे आगरा गया जहाँ पे ताजमहल था. तो यहाँ पे क्या क्या चीजें हैं सेंटेंस में समझने की कोशिश करो, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में है क्या क्या चीजें, ठीक है भाई. तो क्या क्या चीजें हम देखते हैं. आई वेंट टू आगरा, ये क्या है, एक मेन क्लॉज है, वो आगरा गया, ठीक है. देन आई रिसीव माई सैलरी, एडवर्ब क्लॉज है, उसको सैलरी मिली, मॉडिफाइंग द वर्ब, ठीक है. यहाँ पे देखो वेयर द ताजमहल वॉज सिचुएटेड, सिचुएटेड एडजेक्टिव क्लॉज क्वालिफाइंग द नाउन आगरा. आगरा के बारे में बता रहा है एडजेक्टिव क्या है ये, उसे क्या कहेंगे, एडजेक्टिव क्लॉज कहेंगे. क्लॉज फाइंड कर रहे हैं टाइप्स में भी, आपको क्लॉजेस की वीडियो में मैं बताया है, नाउन एडवर्ब एडजेक्टिव टाइप के क्लॉजेस होते हैं आपके, क्योंकि जो नाउन का काम करेगा वो है नाउन क्लॉज हो जाएगा. क्लॉज क्या होता है, आपका सब्जेक्ट प्रेडिकेट होता है, शॉर्ट सेंटेंस होता है वो. समझ आ रहा है, क्लियर है, ठीक है, बहुत ईजी है. तो वेन एवर आई आस्क माई फ्रेंड हु इज राइटर टू राइट माई स्टोरी ही ऑफन टोल्ड मी दैट इट वॉज इम्पॉसिबल फॉर हिम टू राइट ऑन माई पर्सनल लाइफ. तो जब मैं अपने स्टोरी अपने राइटर दोस्त से पूछता था कि मेरे ऊपर स्टोरी लिख दो, तो उसको लगा कि अपने पर्सनल लाइफ पे लिखना बहुत मुश्किल है. क्लियर हो रहे हैं, आई होप दैट हो रहे हैं. सो ये कौन सा टाइप का सेंटेंस है, कॉम्प्लेक्स टाइप का है, और इसमें हम एनालाइज करते हैं क्लॉजेस क्या है, एडवर्बल क्वालिफिकेशन क्या है, एडजेक्टिव क्लॉज कौन सा है, सबॉर्डिनेट क्लॉज कौन सा है, क्लॉज फाइंड करते हैं. लेट्स मूव टू नेक्स्ट वन की व्हाट इज अ कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता क्या है, इसमें क्या क्या चीजें आती हैं, और व्हाट अ कॉम्प्लेक्स सेंटेंस कंटेन्स. सेंटेंस दो दो बार लिख दिया है उसमें वो राइटिंग मिस्टेक है, बट यहाँ पे कंटेन्स होगा, ठीक है. सो द क्लॉज, क्लॉज होता है आपका नॉन क्लॉज होता है, कनेक्टिव होते हैं, सब्जेक्ट होते हैं, प्रेडिकेट होते हैं आपके एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में. तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में क्या क्या होता है आपका, एक होता है आपका सब्जेक्ट, एक प्रेडिकेट, क्लॉज काइंड ऑफ क्लॉज, कनेक्टिव और प्रेडिकेट सब्जेक्ट आपने देखा ही. जैसे माधवी टोल्ड मी, ये क्या है, प्रिंसिपल क्लॉज है. माधवी क्या है, सब्जेक्ट है, क्या करा, बोला, तो वो वर्ब है सिंपल, ये आप देख सकते हो यहाँ पे सभी के, ठीक है. तो एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में क्या क्या होता है आपका, एक होता है क्लॉज, आपका मेन क्लॉज, एडवर्ब क्लॉज, सब्जेक्ट, प्रेडिकेट, कनेक्टिव, सारी चीजें. तो जीरो कंडीशनल क्या होता है, ये आपको इंपॉर्टेंट समझना चाहिए. सो द जीरो कंडीशनल इज यूजिंग फॉर द थिंग्स दैट आर ऑलवेज ट्रू एज लॉन्ग एज कंडीशन इज मेट. फॉर्मेशन क्या होती है, इफ लगा रहता है, सिंपल प्रेजेंट और प्रेजेंट सिंपल. जैसे यू हीट वाटर एट 200 डिग्री सेल्सियस, इट बॉयल्स, प्रेजेंट सिंपल में होता है, ये जीरो कंडीशनल है. ये एक चीज आपको पता होनी चाहिए, सीखनी चाहिए, ठीक है. तो ये आपको पता लग गया होगा. ये क्या है आपके एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में दो दो चीजें होती है. नेक्स्ट इज कंपाउंड सेंटेंसेस. कंपाउंड सेंटेंसेस क्या क्या रखते हैं, क्या होते हैं कंपाउंड सेंटेंसेस, लेट्स नाउ एनालाइज कंपाउंड सेंटेंसेस. अब हम कंपाउंड सेंटेंसेस को एनालाइज करने वाले हैं. तो कंपाउंड सेंटेंसेस क्या होते हैं, सो कंपाउंड सेंटेंस में क्या क्या चीजें आती है. सो इन दिस सेक्शन वी आर गोइंग टू एग्जामाइन अ कंपाउंड सेक्शन सेंटेंसेस. कौन सा टाइप का सेंटेंस देखने आ रहे हैं, कंपाउंड. आपने अगर मेरी टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस की वीडियो नहीं देखी, सिंपल, कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स, वो देख लो, फिर समझ आएगा कंपाउंड कौन सेंटेंस कौन सा होता है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक. सो द सम मॉडल्स, तो जिसमें मॉडल्स होते हैं वो आपके क्या होते हैं, कंपाउंड, जो जोड़ रहे होते हैं मॉडल्स, आपके जो आपके हेल्पिंग वर्ब होते हैं. ये इंग्लिश ग्रामर का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, यस. सो ये आप जान सकते हो, है ना. सो द नाइट इज डार्क, आई एम फार फ्रॉम होम. तो द नाइट इज डार्क क्या है, प्रिंसिपल क्लॉज है, और आई एम फार फ्रॉम होम कोऑर्डिनेट क्लॉज वन. तो इसमें हम मॉडल्स क्लॉजेस कौन से लग रहे हैं कंपाउंड सेंटेंस में, ये देखते हैं. नेम द डिफरेंट कोऑर्डिनेट स्टेटमेंट्स, नेम द कनेक्टिंग वर्ड्स. क्यों हम करते हैं कंपाउंड सेंटेंस का एनालिसिस, क्योंकि ये आपका नेम करता है डिफरेंट कोऑर्डिनेट स्टेटमेंट्स को, आपका एनालाइज करता है ईच कोऑर्डिनेट स्टेटमेंट को, एनालाइज करता है,
एंड ईच क्लॉजेस को एनालाइज करता है। इफ एनी थॉट इट वर अ सिंपल सेंटेंस, तो सिंपल सेंटेंस ना लगे, हमें पता लग जाए कि कंपाउंड सेंटेंस है, तो वो सारे काम ये करता है। कंपाउंड सेंटेंस को एनालिसिस करके हमें ये सारी चीजें पता चलती है। क्लियर है? सो द नाइट इज डार्क वगैरह करके, है ना? तो यहाँ पे आप समझ सकते हो, सम आर बॉर्न ग्रेट, सम अचीव ग्रेटनेस, एंड सम हैव ग्रेटनेस थ्रस्ट अपॉन देम। तो कुछ पैदा ग्रेट होते हैं, कुछ ग्रेट हो जाते हैं, और कुछ को थ्रस्ट रहती है ग्रेट होने की। तो यहाँ पे सम आर बॉर्न ग्रेट क्या है? प्रिंसिपल, थ्री प्रिंसिपल क्लॉजेस हैं यहाँ कनेक्ट, थ्री प्रिंसिपल क्लॉजेस कनेक्ट है। क्या है? थ्री प्रिंसिपल क्लॉजेस कनेक्ट है, आप समझ सकते हो। एंड कनेक्ट कर रहा है बाय एंड, तो यहाँ पे एंड एंड लगा के ये तीन प्रिंसिपल क्लॉजेस थे। कुछ लोग ग्रेट है, कुछ होना चाहते, किसी में थ्रस्ट है ग्रेट होने के। सी इज अ टीचर एंड राइटर टू, वो एक टीचर है और राइटर भी है। तो टू कोऑर्डिनेट क्लॉजेस कनेक्टेड बाय एंड। जितने भी आपने पढ़े क्लॉजेस मेरे से पढ़े, सेंटेंसेस के टाइप पढ़े, सेंटेंसेस में क्या क्या आते हैं वो पढ़ लिया, तो अब उनको सेंटेंसेस में देखो ना कौन सा कहाँ पर है, इसलिए ये वीडियो है। तो आप समझ सकते हो कि कौन सा सेंटेंस में कहाँ क्या चीज आती है, क्या क्या चीज कंटेन करता है टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस में, ये सारी चीजें आपको इस वीडियो में मिल रही है। सो इस सारे एग्जाम्पल से आप समझ सकते हो, शी इज नाइदर माई वाइफ नॉर माई गर्लफ्रेंड, शी इज माई वाइफ, ठीक है, कनेक्टेड बाई नाइदर नॉर। नाइदर नॉर आपको बताया ही था मैंने पहले, ठीक है, आपका ये कंजंक्शंस में भी। लेट्स एनालाइज कंपाउंड सेंटेंस। अब कंपाउंड सेंटेंसेस को ध्यान से एनालाइज करते हैं, ठीक है, कंपाउंड सेंटेंस कहाँ कहाँ होते हैं। क्लियर है? सो आई कैन राइट पोएम्स एज वेल एज स्टोरी, मैं पोएम भी एज वेल एज से कनेक्ट है। सिंपल सी बात है, आप कंजंक्शन की वीडियो देखो, यार आपको क्लियर है कंपाउंड वाला कनेक्ट कर रहा है सबसे ज्यादा, ठीक है, कनेक्ट कर रहा है, कनेक्टिंग वर्ड्स आ रहे हैं, क्लॉजेस आ रहे हैं। तो ये आप अगर मेरी कंजंक्शन की वीडियो देखते हो तो उसमें एज वेल एज एंड बट सारे जो जोड़ने वाले, आइदर नो इधर नॉर और सारे कंपाउंड सेंटेंस में तो यूज हो रहे हैं ज्वाइन करने के लिए, सेंटेंसेस को ज्वाइन करने के लिए, दैट आर कॉल्ड कंपाउंड सेंटेंसेस। ओके, तो ये सारे एग्जाम्पल आप देख पा रहे हो यहाँ पे। यू मस्ट पे द हाउस रेंट अदरवाइज यू वैकेट, यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है सबसे ज्यादा, कनेक्टेड हो रहे हैं, कनेक्टेड कनेक्टेड कनेक्टेड। सो वी हैव एनालाइज दैट, ओके, वी हैव एनालाइज दैट, वी हैव एनालाइज दैट कि वहाँ पे कनेक्टेड हो रहे हैं, कंपाउंड है, कंजंक्शन हो रहे हैं। ओके, सो व्हाट आर कंपाउंड सेंटेंसेस कंटेन, क्या क्या चीजें कंटेन होती है, क्या क्या चीजें होती है कंपाउंड सेंटेंसेस में, क्या चीजें होती है, तो आपको बता दूं, क्लॉज होता है कंपाउंड सेंटेंसेस में, क्या क्या होता है क्लॉज कंपाउंड सेंटेंसेस में, क्लॉज काइंड ऑफ क्लॉजेस, कनेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट होता है इसमें, सब्जेक्ट होता है, प्रेडिकेट होता है, ठीक है। कंपाउंड सेंटेंस आपको पहचानने को बोला जाए एक्सरसाइज में तो आप देख लेना, कनेक्टिव है, क्लॉज है, सब्जेक्ट है, प्रेडिकेट है, तो कंपाउंड टाइप का सेंटेंस है, और आपको एग्जाम्पल मैंने अभी देखा अपने स्लाइड में, क्लियर है, आप एनालाइज कर लोगे इजिली। नाउ लेट्स सी एक्सरसाइज फॉर एनालाइजिंग सेंटेंस। तो सेंटेंसेस आपने जितने भी एनालाइज किए हैं उनके एक्सरसाइज देखो, ठीक है। सो ये सारे एनालाइज देखो, यहाँ पे आपको एनालाइज करने हैं ये जितने सेंटेंस लिखे हैं, जितने भी सेंटेंस लिखा है यहाँ पे, उसको एनालाइज करना है आपने और ट्राई करना है। व्हेन यू आर इन डिफरेंट डिफिकल्टी प्लीज आस्क मी फॉर हेल्प, जब आप डिफिकल्टी में हेल्प के लिए पूछें, ठीक है। अनलेस यू आर ऑनेस्टी यू शैल नॉट बी बिलीव, अगर आप जब तक ईमानदार है आपको बिलीव नहीं किया जाएगा। ये सारे एक्सरसाइज, ये सारे सेंटेंसेस आप स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हो और इनको एनालाइज कर सकते हो, ये वाला कौन सा है, ये वाला अच्छा कंपाउंड का है, अच्छा ये वाला सिंपल का है क्योंकि इसमें क्लॉज है, प्रेडिकेट है, आपका कौन सा टाइप का प्रेडिकेट, कौन सा टाइप कनेक्टिव है, कंपाउंड टाइप का, ये आप एनालाइज करो इन एक्सरसाइजेस में, ठीक है। तो सारे आप एक्सरसाइज करोगे, एनालाइसिस करोगे, जस्ट डू इट दिस एक्सरसाइज एंड एनालाइज दैट सेंटेंसेस, सारे एनालाइज करो, सीखो चीजों को, कमेंट करो एनालाइज करने का कि कौन सा, और ये वीडियो कैसे लगी ये भी कमेंट कर देना, ठीक है। वेबकैम, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो टिल एंड, आपने सारे एक्सरसाइज को करना है, आपने सारे टाइप के सेंटेंसेस देखे जो लोग हम क्या करते हैं एनालाइज करते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपकी सिंथेसिस और फॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस पे आ रही है, सेंटेंसेस सीरीज चल रही है। लाइक शेयर दिस वीडियो विथ इंग्लिश लर्निंग स्टूडेंट्स जो इंग्लिश सीखना चाहते हैं, और आप ये जान सकते हो कि हमारी सेंटेंसेस सीरीज चल रही है। नेक्स्ट वीडियो आपको किसके मिलेगा, नेक्स्ट वीडियो विल बी अपॉन योर फॉर्मेशन ऑफ सेंटेंसेस। ओके, हम सीबीएसई अपडेट, ड्यू एडमिशन अपडेट भी दे रहे हैं। थैंक यू सो मच।